यह एक छोटे बछड़े की कहानी है जो एक खिलौने की गाड़ी चला रहा है। बछड़ा तेजी से गाड़ी चला रहा है और उसकी खुशी देखने लायक है। बछड़े की नजर सड़क के किनारे खेल रहे जानवरों पर पड़ती है और वह उन्हें देखकर खुशी से भरा हुआ है। बछड़ा जानवरों को आमंत्रित करता है कि वे उसके साथ मस्ती करें और सभी एक नई रोमांचक यात्रा के लिए तैयार हो जाते हैं। बछड़ा और उसके नए दोस्त खिलौने की गाड़ी में बैठकर मस्ती कर रहे हैं और अब वे एक साथ नई यात्रा पर निकलने के लिए तैयार हैं।